तो यार गाइस, पिछले पार्ट में हमने इस तरह का एक गियरबॉक्स बनाया था हमारे स्वराज ट्रैक्टर के लिए। तो यार आज हमने इस स्वराज ट्रैक्टर में इस गियरबॉक्स को लगा दिया है। तो गाइस, हमारा स्वराज ट्रैक्टर तो काफी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। तो एक दो दिन में इसका लॉन्ग वीडियो आने वाला है।